हम पहुंच चुके हैं गलता गेट के ऊपर और हम जा रहे हैं मंदिर में। ऊपर की तरफ पहाड़ी पे बना हुआ है बहुत ही अच्छा सुंदर मंदिर। और हम अब हो चुके हैं 3 दोस्त, 3 तिगाड़ा काम बिगाड़ा ये होता है, लेकिन आज का हमारा ट्रिप बहुत ही सफल होगा। और हम जा रहे हैं ऊपर की तरफ और दिखाता हूँ आपको जैसे पूरे बंदर कैसी एक्टिविटी करते हैं, उस हिसाब से आज हम इन्हीं के ऊपर फोटो शूट करने वाले, फिल्म शूट करने वाले। तो ऊपर जाके मंदिर में और भी देखते हैं क्या क्या होता है। दोस्तों अब हम आ चुके हैं गलता जी, जहाँ अंदर देखेंगे हम एक बहुत ही बड़ा कुंड है। वहाँ बहुत ज़्यादा श्रद्धालु आते हैं। और स्पेशल मैं दिखाता हूँ जैसे ये बाइक बंदर इन गाड़ी की सीट का नुकसान कर देते हैं, इनको चीरा फाड़ी कर देते हैं, इनके साथ अलग अलग ऑपरेशन कर देते हैं। तो इन पे हम भी, हमारी गाड़ी है, हम भी बाइक पे रख रहे हैं हमारी सेफ्टी के लिए पत्थर। तो इनसे थोड़ा बहुत इनकी सेफ सिक्योर किया जाए इनको बंदरों से। और देखते हैं आएंगे तब कैसा मिलता है, हमारे बाइक के साथ क्या क्या किया हुआ होता है। तो हम भी रख रहे हैं, अभी पत्थर रख रहे हैं इनको थोड़ा बहुत बचाने के लिए। हमारे सोनू भाई बहुत ही मेहनत करके पत्थर ला रहे हैं कहीं इधर उधर। ये अब हो चुकी है हमारी गाड़ियों की सीट सेफ। और देखते हैं आगे बाद में बता पाएंगे ये कितनी सेफ रह पाती है। वापस आके देखते हैं इनको सबको। ये देख रहे हैं दोस्तों आप गलता की पहाड़ियों का बड़ा ही सुंदर सुबह सुबह का नज़ारा बहुत ही प्यारा होता है। और आपको दिखाता हूँ चारों तरफ से यहाँ बहुत सारे बंदर मिलेंगे। आज हम स्पेशल शूट करने आए हैं बंदरों को और हम इन पे ही मूवी बना रहे हैं। तो मैं दिखा रहा हूँ, पीछे मेरे दोस्त हैं सोनू, ये इनकी अलग अलग पोज ले। Where are you from? Okay. How is it coming to Monkey Temple? How's your experience? Crazy so far. Quite enjoyable. Enjoyable? Yeah. And yeah. It's a very, very special place, isn't it? Yeah, beautiful. So lovely to see people enjoying the atmosphere. A lot of monkeys are here and looking for the food and starving. Do you have any picture in your mind? Why don't they have the food and why so many of monkeys are here? No. Why? Nope. No. Have you ever seen such number of monkeys in one place? Any other area of the world? Any other location of the world? This is one of the unique place. And you enjoyed a lot? Yes. Yeah? Thank you so much. Thank you. Welcome to India. Bye.
दोस्त हम बैठे हैं गलता कुंड के ऊपर, पहाड़ी के ऊपर, जहाँ दिख रहा है अपने को पूरा नजारा। और ये मेरे दोस्त भी देख रहे हैं कि ऐसे लोग यहाँ मतलब बिना सेफ्टी के यहाँ ऊपर से कूद रहे हैं कुंड में। यहाँ एक स्पेशल इनको दुर्घटना को रोकने के लिए एक स्पेशल जाल भी बनाया गया है, लेकिन लोगों को इसकी कोई परवाह नहीं है। मैं दिखाता हूँ आपको कैसे ऊपर से कूद रहे हैं, देख सकते हैं आप। आखिरकार हमारी सीट सेफ बची गई, किसी प्रकार का नुकसान नहीं हुआ।